آداب ناظرین، عوام ٹی وی خبرنامے میں آپ کا خیر مقدم ہے، میں محمد نعیم قمر۔ آئیے سب سے پہلے سننے کی سعادت حاصل کریں گے حدیث مبارکہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رسول اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چار عادتیں جس کسی میں ہوں وہ خالص منافق ہے، اور جس کسی میں ان چاروں میں سے ایک عادت ہو تو وہ بھی نفاقی ہے جب تک اسے نہ چھوڑ دیا جائے۔ وہ یہ ہیں: جب اسے امین بنایا جائے تو امانت میں خیانت کرے، اور بات کرتے وقت جھوٹ بولتا رہے، اور جب کسی سے عہد کرے تو اس کو پورا نہ کرے، اور جب کسی سے لڑے تو گالیوں پر اتر آئے۔ حدیث مبارکہ، بخاری شریف۔ خبروں کے آغاز سے خبر نظر ڈالتے ہیں ہیڈ لائنز پر۔ جنتا کرفیو کے بعد لاک ڈاؤن بھی کامیاب رہا، تمام تجارتی سرگرمیاں ٹھپ رہی، اشیاء خوردونوش اور بعض اہم اشیاء کی تجارت کی اجازت دی گئی تھی۔ لاک ڈاؤن کے دوران ترکاری اور دیگر اشیاء ضروریات کی قیمتوں میں بے تاشا اضافہ، عوام میں بے چینی و برہمی کی کیفیت۔ کمشنر بلدیہ نے حالات کا جائزہ لیا اور قیمتوں میں اضافے پر انتباہ جاری کیا۔ لاک ڈاؤن کے باوجود عوام کی بڑی تعداد سڑکوں پر امتناعی احکامات کی خلاف ورزی، عوام گھروں میں ہی محدود رہے، یہی عوام کے مفاد میں ہے، ورنہ نقصان کا سامنا ہوگا۔ جنتا کرفیو اور لاک ڈاؤن کے بعد غریب خاندان مسائل کا شکار، روز کما کر کھانے والے مسائل سے دو چار ہیں۔ سالے فکر نوجوانوں کی پہل، انہوں نے تین وقت کھانے کی تقسیم کا فیصلہ لیا۔ اب خبریں تفصیل سے۔ انسان کے برے وقت کا ناجائز فائدہ اٹھانے کی کوشش، ترکاری اور دیگر اشیاء ضروریات کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ۔ کمشنر بلدیہ نے صورتحال کا جائزہ لیا اور اضافی قیمتیں لینے پر سخت قانونی کاروائی کا انتباہ دیا۔ کرونا وائرس کے سلسلے میں احتیاطی تدابیر کے طور پر ریاست حکومت نے لاک ڈاؤن کا اعلان کیا، اس کے مثبت نتائج برآمد ہوئے ہیں اور تقریباً تجارتی سرگرمیاں بند رہی۔ حکومت نے اشیاء خوردونوش اور طبی ضروریات کو بند سے مستثنا رکھا، لہذا گوشت کی مارکیٹ، ترکاری کی مارکیٹ، کرانہ دکانیں، دودھ کی دکانیں، میڈیکل شاپس اور پیٹرول پمپس کو کھلا رکھا گیا، جبکہ دیگر تمام تجارتی سرگرمیاں مکمل طور پر ٹھپ رہی۔ اس لاک ڈاؤن کا اثر مارکیٹ کی قیمتوں پر دیکھا گیا، ہر چیز کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ کر دیا گیا ہے۔ ترکاری کی قیمتیں ایک دم بڑھا دی گئیں، ترکاری کی قیمت میں دگنا بلکہ بعض ترکاریوں میں تین گنا اضافہ کر دیا گیا ہے۔ اطلاع ملتے ہی کمشنر بلدیہ اپنے عملے کے ساتھ ترکاری مارکیٹ پہنچے اور انہوں نے صورتحال کا جائزہ لیا۔ انہوں نے کسی شے کی قیمتوں میں اضافے پر سخت کاروائی کا انتباہ دیا۔ انہوں نے کہا کہ عوام کی ضرورت کے موقع پر لوٹ مچانا انتہائی ناقابل برداشت بات ہے، اضافی قیمتیں لینے والوں کو قطعی بخشا نہیں جائے گا۔ جو ریٹ ان کو مل رہا ہے مال، اسی ریٹ سے وہ بیچے، زیادہ ریٹ نہ بڑھائے، اور اگر کہیں پہ بھی ہم کو اگر پتہ چل گیا کہ وہ ریٹ زیادہ بڑھا رہے تو پھر وہاں پہ پولیس آئے گی، اور جو ایگریکلچر مارکیٹنگ کمیٹی والے لوگ ہیں ان کے بھی سٹاف نگرانی کر رہے ہیں، اگر نظر میں آئے کہ وہ ریٹ زیادہ بڑھا رہے تو ان کے اگینسٹ ایکشن لیا جائے گا۔ تو اس لیے سب سے ریکویسٹ ہے کہ وہ زیادہ ریٹ نہ بڑھائے، جو ریٹ ہے اسی سے بیچے، اور اس میں ملاوٹ بھی نہ کرے، یہ ملاوٹ کا جو چکر ہے وہ بھی نہیں کرنا چاہیے۔ باقی لوگوں سے میری یہی گزارش ہے کہ وہ زیادہ پاس میں نہ کھڑے رہے، مارکیٹ میں کیسا ہے کہ یہ جو وائرس ہے، یہ وائرس کس کو ہے اس کا پھر وہ پتہ نہیں چلتا ہے، کیونکہ وہ ہر کسی کو جو وائرس ہے وہ کھانتا ہے، اس کو یا بخار ہے ویسے نہیں دکھتا ہے۔ تو اس کے واسطے اپنے کو گھر پہ رکنا ہے، گھر سے ایک ہی آدمی باہر جائے گا اور جو بھی چیز چاہیے وہ لے کے واپس آ جائے گا گھر پہ۔ مارکیٹ میں بھی جب اگر آپ کھڑے رہتے تو 3 فٹ، ابھی جیسے آپ ایک دم پاس کھڑے، ویسے کھڑے مت رہو، 3 فٹ کے دوری پہ کھڑے رہو ایک دوسرے کے ساتھ، ہے نا، تو پھر وہ جو وائرس کا اسپریڈ ہے وہ کنٹرول ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، تو آپ یہ سب دھیان رکھیے آپ کا خود کا، اور گھر پہ رکیے۔ 31 مارچ تک پورا لاک ڈاؤن ہے، جیسے آپ منہ پہ ہاتھ لگا رہے، ناک پہ ہاتھ لگا رہے، ہے نا، ہم سب جگہ ہاتھ لگا کے منہ پہ اور ناک پہ ہاتھ لگاتے، ایسے ہی پھیلتا وہ وائرس، اس لیے ہاتھ کو دھوتے رہیے، گھر پہ رکیے، اور یہ جو ریٹ کا جو بڑھا رہے اس کا ہم لوگ کنٹرول کرنے کی پوری کوشش کریں۔
हॉस्पिटल को जाने वाले ऑटोज को भी पुलिस ने पकड़ लिया और उनको पुलिस परेड ग्राउंड मुंतकिल कर दिया। मुसाफिरीन ने बरहमी का इजहार किया, मगर पुलिस का कहना है कि रियासत में लॉकडाउन है, लिहाजा इम्तिहानी अहकामात की पाबंदी लाजमी है और ये आवाम के मफाद में है। कोरोना वायरस का खौफ हर सिम फैला हुआ है, इसे बचने का एक ही तरीका है कि हम एहतियात बरते और भीड़ भाड़ वाले इलाकों में कतई न जाएं। रियासती हुकूमत ने एहतियाती तदाबीर के तौर पर लॉकडाउन का ऐलान किया है, उस पर सख्ती से अमल आवरी की हिदायत दी गई है और आवाम से भी अपील की गई है कि वो घरों तक ही महदूद रहें। लेकिन बाज़ अफराद हुकूमती अहकाम की खिलाफ वर्जी करते हुए सड़कों पर निकलना शुरू कर चुके हैं, जिस पर पुलिस ने सख्त रवैया अख्तियार किया। सुबह के वक्त पुलिस ने कई ऑटोज को पकड़ लिया जो कि सड़कों पर चलते हुए नजर आए थे। पुलिस ने इन ऑटोज को पकड़कर म्युनिसिपल ऑफिस के अहाते में खड़ा कर दिया। इस मौके पर चार ऑटोज में हॉस्पिटल जाने वाले या हॉस्पिटल से घर को जाने वाले अफराद भी मौजूद थे, लेकिन पुलिस ने इनकी भी नहीं सुनी, जिसकी वजह से आवाम ने बरहमी का इजहार किया और सवाल किया कि हॉस्पिटल जाने पर भी पाबंदी लगा दी गई है। इस मौके पर ACP श्रीनिवास कुमार और SHO वनटोन इंजीनियर को आवाम को समझाते हुए देखा गया। आज हमारा डिस्चार्ज था पेशेंट का, बच्चा टिफिन लेके आया था, हमको बोल रहे थे पेशेंट के पैसे लेके आओ बोल के, बच्चा ऑटो लेके निकला था, क्या है कि फिर पुलिस वाले इधर लेके आ लिए ऑटो लेके, पैसे लेके आने कहा डिस्चार्ज के, नागर हम से हम लोग जनता कर्फ्यू के बाद 31 मार्च तक लॉकडाउन का ऐलान किया गया है। आवाम से घरों तक महदूद रहने की अपील की जा रही है, मगर फिर भी लोग सड़कों पर नजर आ रहे हैं, जो कि एक खतरनाक बात है। जरूरत है कि अपनी और अपने अफराद खानदान के तहफ्फुज के लिए एहतियात बरते हैं। कोरोना वायरस का खौफ इंसान के लिए तश्वीशनाक बना हुआ है। अभी कल ही की बात है कि तश्वीश का शिकार हुकूमतों की अपील पर आवाम ने जनता कर्फ्यू में हिस्सा लिया और तमाम तिजारती कारोबारी और दफातरी सरगर्मियों को बंद रखते हुए घरों में खुद को कैद कर लिया। इसी असना में रियासती वज़ीर-ए-आला KCR ने लॉकडाउन की अपील की। इस तरह निजामाबाद में दूसरे दिन भी बंद मुकम्मल तौर पर कामयाब रहा। सड़कों पर ट्रैफिक नहीं के बराबर था, लेकिन फिर भी कल के मुकाबले में आज सड़कों पर आवाम को देखा गया जो मोटरसाइकिलों और दूसरी गाड़ियों में घूमते नजर आए। हालांकि हुकूमत ने आवाम से घरों में ही रहने की अपील की थी, लेकिन फिर भी चंद अफराद सड़कों पर दंदनाते घूमते नजर आए, जो कि अफसोसनाक बात है। जरूरत है कि आवाम इस खौफनाक सूरत हाल को महसूस करे। कोरोना वायरस एक खौफनाक अफरियत बना हुआ है जो इंसानी जिंदगियों के लिए इंतहाई जानलेवा है, इससे बचाव के इकदाम इंतहाई लाजमी है। इस खौफनाक वायरस से आवाम को महफूज रखने के लिए ही लॉकडाउन की अपील की गई है। जरूरत है कि तमाम लोग अपने आप को अपने घरों तक ही महदूद कर लें। भीड़ में जाना, लोगों से मिलना जुलना इंतहाई हलाकत खैज साबित हो सकता है, लिहाजा लाजमी है कि हुकूमत और पुलिस की अपील पर ताउन किया जाए और अपने आप को घरों में ही महदूद रखा जाए। यह आपके लिए और आपके अफराद खानदान के लिए बेहतर साबित होगा, वरना आप सड़कों पर घूमेंगे और अपने आप को इस वायरस का शिकार बनाएंगे तो आपका तमाम खानदान आपकी वजह से मुतासिर हो सकता है। लिहाजा एहतियात बरतें और घरों से बाहर कतई ना निकलें। मोहतरम नाज़रीन, मैं इस वक्त बोधन रोड पर ठहरा हुआ हूँ। इस वक्त जनता कर्फ्यू तो नहीं, लेकिन लॉकडाउन का सिलसिला जारी है। यहाँ पर मुसलसिल दूसरे दिन बाजार बंद है। कुछ मखसूस चीज़ों को इस्तेमाल दिया गया है, जिनमें मेडिकल शॉप्स है, पेट्रोल पंप्स है और अपने जो तरकारी मार्केट है, गोश्त की मार्केट है और जो है सो दीगर ऐसी भोजन की असरिया ज़रूरिया की जो चीज़ें हैं उसकी जो सो खुले रखने की जो सो इजाज़त दी गई है, लेकिन अभी भी 90% बंद का सा माहौल है। लेकिन ट्रैफिक में आज कमी नज़र नहीं आ रही है, आज लोगों की आवक जावक बहुत बढ़ चुकी है, लोगों की तादाद बहुत बड़ी तादाद आ जा रही है। तो ये सूरत हाल कल जैसी सूरत हाल थी, आज भी उसी सूरत हाल का सामना करना पड़ रहा है और तकरीबन बाज़ार बंद में ही शुमार किया जा सकता है। तो यहाँ पर आज कुछ बातें देखने में आई हैं, कहते हैं कि लोगों की मजबूरियों का फ़ायदा उठाया जाता है। तरकारी मार्केट में ये देखा गया कि तरकारी की कीमतों में बहुत ज़्यादा इजाफा कर दिया गया है, लोगों को जो है सो तरकारी की खरीदी के मौके पर परेशान देखा गया है, एकाएक जो है सो कीमतों में इजाफा कर दिया गया है। जैसा कि टमाटर है जो आम दिनों में 30-40 रुपए के दरमियान बिकता था, आज 60 रुपए किलो के करीब बिका है। तो इसी तरह दिगर तरकारी की सूरत हाल भी थी, उसी तरह मेडिकल शॉप में दूसरे जो चीज़ें खरीदी जाती है, जो मास्क वगैरह है, इन तमाम की
चीज़ों कीमतों में जो सब बेताशा इजाफा कर दिया गया है। इस सूरत हाल बिगड़ती जा रही है। अभी दूसरा दिन है, जनता कर्फ्यू कल था आज ख़त्म कर दिया गया, लेकिन आज लॉकडाउन का सिलसिला जारी है। तकरीबन 90% दुकानें बंद हैं, तो सूरत हाल क्या रहेगी आगे चलकर ये कहना मुश्किल है, क्योंकि 31 मार्च तक कहा जा रहा है कि लॉकडाउन रहेगा। अगर यही सूरत हाल रही तो महंगाई का क्या आलम हो सकता है, इस पर जो सो नज़र रखनी ज़रूरी है। आवाम की शिकायत पर आज कमिश्नर बल्दिया निज़ामबाद ने अहमदी बाज़ार का दौरा किया, वहाँ पर उन्होंने कीमतों का जायज़ा लिया और सख्त इंतबाह दिया कि कीमतों में इजाफा करने की कोशिश की जाए तो ये महंगी साबित होगी और भारी जुर्माने आयद किए जाएंगे। इसी तरह होटलों को भी ये हिदायत दी गई है कि वो पार्सल सर्विस चला सकते हैं, लेकिन होटल खुली रखने की उनको भी इजाज़त नहीं है। अशिया खुर्दनोश के सिलसिले में किराना दुकान और तरकारी मार्केट, गोश्त की मार्केटों को खुली रखने की इजाज़त दी गई है, लेकिन उनको भी एक वक्त मुकर्रर किया जाएगा, शायद हो सकता है। इस सालों से भी कोई वजाहत सामने नहीं आई है। ये कुछ बातें थी जो आपके को शुक्रगुजार करना था। अब मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। जनता कर्फ्यू और लॉकडाउन से रोज कमा कर खाने वाले खानदान परेशान, भूखो फाका कशी की सूरत हाल चंद साल फिकर दनबन नौजवानों ने हालात की संगीनी को महसूस किया और अपनी जानिब से मुमकिन हद तक तीन वक्त के खाने की तकसीम का फैसला लिया। कोरोना वायरस की वजह से हुकूमत ने लॉकडाउन का ऐलान कर दिया और साथ ही हुकूमत इमदाद का भी ऐलान किया गया है। इम्कान है कि हुकूमत इमदाद जल्द ही मिलनी शुरू होगी, मगर जब तक हुकूमत की इमदाद मिलती है कई खानदानों को भूखो फाका कशी का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि कई खानदान ऐसे हैं जो रोज कमाते हैं तो ही खाते हैं, वरना भूखो फाका कशी इनका और इनके बच्चों का मुकद्दर बन जाती है। निजामबाद में एक दिन जनता कर्फ्यू की वजह से तमाम सरगर्मियां ठप थी, दूसरे दिन लॉकडाउन का मसला दरपेश आया और यह सूरत हाल 31 मार्च तक यूं ही रहने का इम्कान मौजूद है। ऐसे में कई खानदान भूखो फाका कशी का शिकार हो जाएंगे। सूरत हाल की संगीनी को महसूस करते हुए चंद साल फिकर मिली दर्द रखने वाले नौजवानों ने इन गरीबों की दादरसी करने का फैसला कर लिया। सनाउल्ला खान, शहजाद मिर्जा और अजमत खान जैसे कई दर्दमंद नौजवानों ने फैसला लिया कि जब तक लॉकडाउन जारी रहेगा गरीब इलाकों में मुमकिन हद तक सुबह, दोपहर और शाम को खाना सरबराह किया जाएगा। आज नौजवान कायदीन ने मोहम्मद यामीन की सरपरस्ती में इस मुहिम का आगाज किया और कई इलाकों में नाश्ता और दोपहर के खाने की तकसीम अमल में लाई। नौजवानों की इस दर्दमंदाना कोशिश को लोग सताइश की नज़र से देख रहे हैं। जरूरत है कि और भी लोग आगे बढ़ें और अपने मुसीबत ज़दा भाइयों की मदद करें, ये वक्त का अहम तरीन तकाजा है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जैसा कि आप तमाम लोग जानते हैं कि तेलंगाना स्टेट 31 मार्च तक कम्प्लीटली लॉकडाउन हो गया। इसकी वजह से जो है कई सारे गरीब जो फैमिलीज़ है, बीपीएल फैमिलीज़ हैं, उनके खाने का इंतज़ाम या फिर उनकी फाइनेंशियल कंडीशन की वजह से वो लोग अपने खुद के खाने का इंतज़ाम करने में उनको तकलीफ़ हो रही है। इसीलिए नौजवानों ने निज़ामबाद ने एक पहल की है और वही पहल के हिस्से में आज हमने अल्हम्दुलिल्लाह नाश्ता प्रोवाइड किया था और अब अल्हम्दुलिल्लाह दोपहर का खाना प्रोवाइड कर रहे हैं। तकरीबन 350 से 400 के आसपास पैकेट्स हैं और इंशाल्लाह अल्लाह ताला ने अगर हिदायत दी तो शाम का खाना भी जो है रहेगा और इसी तरह 3-4 दिन इंशाल्लाह जो है 8 दिन तक कम्प्लीटली जब तक भी लॉकडाउन रहेगा 31 मार्च तक इंशाल्लाह जो है खाना बिल्कुल प्रोवाइड करेंगे इंशाल्लाह। नाज़रीन यहां लेते हैं एक छोटा सा वक्फा। मियारी व बेहतरीन इलाज के लिए जिले का सबसे मुनफरिद मरकज आशीर्वाद हॉस्पिटल। जी हाँ, आशीर्वाद हॉस्पिटल, जहाँ पर तजुर्बेकार वो माहिर डॉक्टर हम आपकी खिदमत पर मौजूद रहते हैं। सीना बिलखुसूस फेफड़ों के आरजे में मुब्तला मरीजों के लिए खुशखबरी। टीबी, अस्थमा और सीओपीडी के अलावा दीगर अमराज में मुब्तला परेशान लोगों के लिए डॉक्टर सैयद उमर अहमद एमबीबीएस एमडी पल्मोनरी मेडिसिन के माहिर डॉक्टर की यहाँ खिदमत हासिल है। डॉक्टर सैयद उमर अहमद जिले के चंद मशहूर डॉक्टर्स में शुमार किए जाते हैं। इनसे रक्त पैदा करते हुए इलाज करवाया जा सकता है। इसके अलावा डॉक्टर प्रशांत करदोकर एमजी नजरजन सर्जन और खवातीन के अमराज के माहिर डॉक्टर अरुणा करदोकर एमबीबीएस डीजीओ की खिदमत से इस्तेफादा किया जा सकता है। हमारा पता नोट फरमाएं, आशीर्वाद हॉस्पिटल, जिला कोऑपरेटिव बैंक के सामने वाली गली में सरस्वती नगर, रोड नंबर 2, निजामाबाद। सेल फोन नंबर 9515116333 और 8801029215 या फिर लैंडलाइन नंबर
0846225233 और 220322 पर पैदा करें। खमर कैटरिंग जो बहुत ही मुख्तसर से अरसे में बेपनाह मकबूलियत और एतमाद हासिल कर चुकी है, 50 अफराद से लेकर 5000 अफराद तक की दावत का शानशाह अहतमाम किया जाता है। हम अकसाम के पकवान बनाने वाले माहिर बर्तनों की खिदमत हासिल है। खूबसूरत व आरास्ता डाइनिंग टेबल्स पर पुरतकल्लुक सागवार खाने ऐसे के आपका दिल झूम उठे और आप बेसाख्ता कहने लगे के जायकादार खाने बस खमर कैटरिंग के। तो फिर अपनी तकरीबात की मुकम्मल जिम्मेदारी मैं फंक्शन हॉल की बुकिंग, डेकोरेशन, वेटर्स और तमाम जिम्मेदारियों से आप बिल्कुल बेफिक्र होकर अपनी खुशियों को दोबाला कर सकते हैं। तो फिर हासिल कीजिए खमर कैटरिंग की बाएतमाद खिदमत। डायल कीजिए सेल फोन नंबर 8074699279 या 8099897 और रब पैदा करें प्रोपराइटर अब्दुल वासे से। याद रखिए जायकादार और म्यारी खानों के लिए सिर्फ और सिर्फ खमर कैटरिंग। वक्फे के बाद फिर से आपका खैर मकदम है। मुल्क में कोरोना वायरस को लेकर खौफ और दहशत का माहौल है। हुकूमत ने हंगामी हालात का ऐलान कर दिया है। मुल्क इस खौफनाक कोविड 19 से लड़ता आ रहा है। इस जद्दोजहद में मसरूफ डॉक्टर्स, तिब्बी अमला, पुलिस और दीगर महकुमा जात के अहदेदारान और मुलाजमीन की खिदमत काबिल सताइश है। तालियों की गूंज से इनकी हौसला अफजाई की जा रही है। रियासती स्पीकर असम्बली पोचाराम श्रीनिवास रेड्डी और इनके अफराद खानदान ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की अपील पर तालियां बजाते हुए अपने इन जेलों की हौसला अफजाई की जो इस वक्त कोरोना वायरस जिसको अब कोविड 19 कहा जा रहा है उसके खिलाफ लड़ रहे हैं, इनकी हौसला अफजाई की। इसी तरह बांसवाड़ा मुस्तकर के कई मकानों से बाहर निकल कर आवाम ने तालियां और घंटियां बजाई और इन तमाम जेलों से इशारे यगानगत की जो उस वक्त जवां मर्दी से कोविड 19 का मुकाबला कर रहे हैं और इंसानियत को इस मर्ज से बचाने की भरपूर जद्दोजहद कर रहे हैं। दुनिया के हर मुल्क ने कोविड 19 के खिलाफ जंग छेड़ रखी है। हंगामी हालात का ऐलान किया जा चुका है। आवाम को ज्यादा से ज्यादा घरों में महदूद रहने की हिदायत दी जा रही है। एक सनसनी खैज और संगीन माहौल बना हुआ है। इन नाजुक हालात में अपनी जानों की परवाह किए बगैर मरीजों का इलाज करते हुए खतरा मोल लेने वाले तमाम डॉक्टरों और तबी अमले को सलाम है। इसी तरह हंगामी हालत में हालात पर काबू रखने के लिए सरगर्म रहने वाले पुलिस मुलाजमीन, रिवेन्यू बल्दिया और दीगर महकमाजात के तमाम मुलाजमीन व अहदेदारान की खिदमत की जबरदस्त सताइश की जानी लाजमी है। ये लोग खुद अपने आप को खतरे में डालकर आवाम का तहफ़्फ़ुज़ करने में सरगर्म हैं। ऐसे तमाम जियालों की जबरदस्त सताइश और उनकी हौसला अफजाई वक्त का अहम तरीन तकाजा है। मुल्क के कोने कोने में लोग घरों के दरवाजों बालकनी में खड़े होकर तालियां बजा रहे हैं और इन तमाम की खिदमत को खराज पेश कर रहे हैं। बिलखसूस हमारे डॉक्टर्स और तिब्बी अमला काबिले सताइश है जो अपने आप को जोखम में डालते हुए अवाम को इस हौलनाक वायरस से नजात दिलाने के लिए सरगर्म खिदमत कर रहे हैं। अवाम टीवी इंतजामिया और अमला इन तमाम जालों को सलाम पेश करता है और इनकी खिदमात को एहतराम की नजर से देखता है। जनता कर्फ्यू का वर्नी में शानदार असर, सड़कें सुनसान और बाजार वीरान नजर आए। दूर दूर तक कोई हलचल नहीं थी। अवाम की जानिब से आज खुद कर्फ्यू का नफाज मुल्क की तारीख का सबसे मुनफरिद वाकया। अवाम ने खुद को घरों तक महदूद रखा और कोरोना वायरस के खिलाफ हुकूमत की लड़ाई में ताउन किया। वर्नी मंडल मुस्तकर पर जनता कर्फ्यू जबरदस्त कामयाबी से हमकिनार हुआ। तमाम सड़कें सुनसान थी और बाजार वीरान नजर आए। पुलिस ने जबरदस्त बंदोबस्त किया था। कोरोना वायरस खौफ की अलामत बन चुका है। रियासती और मरकजी हुकूमतों ने हंगामी हालात का ऐलान कर दिया है और आवाम से ताउन की अपील की है और आवाम ने भी हुकूमतों की अपील पर मुस्बित रद्द अमल का इजहार किया। हुकूमत की जानिब से जनता कर्फ्यू के ऐलान का आवाम ने खैर मकदम किया और भरपूर अंदाज में कर्फ्यू में हिस्सा लिया। आवाम ने खुद को घरों में ही महदूद कर रखा था। सड़कों पर निकलने की किसी ने भी कोशिश नहीं की, लिहाजा दूर दूर तक किसी किस्म की कोई हलचल या सरगर्मी नजर नहीं आई। सड़कों पर कोई सरकारी अहदेदार या फिर किसी जरूरत के तहत निकलने वाले चंद अफराद ही देखने को मिले। इसी तरह यह जनता कर्फ्यू वर्नी में गैर मामूली कामयाब साबित हुआ। आवाम के जबरदस्त ताउन पर अहदेदारों ने आवाम से इशारे तशक्कुर किया। कोरोना वायरस ने पारदोलटानिकी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इच्चिन पिलुपु मेरकु उम्मडि वर्नी मंडलंलो जनता कर्फ्यू विजयवंतमैंदि। व्यापारस्तुलु, पेट्रोल बंकुलु, प्रजलु అందరూ స్వచ్ఛందంగా నన్ను మూసివేసి
ఉదయం 7 గంటల నుండి ఇప్పటి వరకు ఎవరూ బయటకు రాలేని పరిస్థితి ఉంది. అందరూ స్వచ్ఛందంగా కరోనా వైరస్ను పారదొలటానికి స్వచ్ఛందంగా కర్ఫ్యూని పాటిస్తున్నారు. అన్ని వర్గాల వారు, ప్రజలు, వ్యాపారస్తులు అందరూ కూడా స్వచ్ఛంద కర్ఫ్యూలో పాల్గొంటున్నారు. ఈ కరోనా మహమ్మారిని పారదొలటానికి ప్రజలు అందరు ముందుకు వచ్చి ఈ స్వచ్ఛంద కర్ఫ్యూను విజయవంతం చేశారు. कोरोना वायरस के खिलाफ जंग का माहौल, हुकूमत और आवाम एक साथ खड़े हैं। हुकूमत की अपील पर जनता कर्फ्यू तारीख साज कामयाबी से हम किनार हुआ। असली कर्फ्यू में भी ऐसी सूरत हाल नहीं देखी जाती जैसी के जनता कर्फ्यू में नजर आई थी। नवीपेट सरपंच श्रीनिवास का एहसास, नवीपेट मंडल मुस्तखर के अलावा तमामी मजाजात में जनता कर्फ्यू गैर मामूली कामयाबी से हम किनार हुआ। तमामी दुकानें और दिगर तमाम तिजारती इदारे, पेट्रोल पंप्स और दिगर तमाम सरगर्मियां मुकम्मिल बंद रही। पुलिस ने जगह जगह अपने दस्ते मुतय्यन किए थे। आवाम ने खुद को घरों तक महदूद कर लिया था। किसी ने बाहर निकलने की जरूरत महसूस नहीं की। मुकामी नवीपेट सरपंच श्रीनिवास ने कहा कि आवाम ने इस जनता कर्फ्यू के दौरान जिस तरह से अपने आप को घरों तक महदूद कर लिया है वह हैरत अंगेज और लायक सताइश है। उन्होंने कहा कि अक्सर कर्फ्यू के मौके पर ही इस तरह का मुकम्मल बंद कभी नजर नहीं आता, जबकि आज आवाम ने मरकज उम्मत की अपील पर अपने आप को घरों में महदूद कर लिया और अपनी तमाम सरगर्मियों को बंद रखा और जनता कर्फ्यू को तारीख साज कामयाबी से हम किनार किया। ये बात अपनी मिसाल आप है। उन्होंने आवाम के शानदार ताउन पर आवाम से दिली इजहार तशक्कुर किया। उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस एक हौलनाक वायरस है, इसका शिकार बनने वाला ला इलाज होता है, क्योंकि तहाल इस वायरस का इलाज दरियाफ्त नहीं किया गया है। उन्होंने आवाम से हर हाल में इस वायरस का मुकाबला करने और अपने आप को घरों तक मौजूद रखने की अपील की है। इस मौके पर इनके हमरा तहसीलदार लता, MPDO साजिद अली, डॉक्टर देविंदर, SI रजाक, SI नरसया, MPO राजकांत, RI राजेंद्र रेड्डी के अलावा दिगर मौजूद थे। कोरोना व्याधि पट గౌరవనీయులు భారత ప్రధాని అయినటువంటి శ్రీ నరేంద్ర మోడీ గారి పిలుపు మేరకు మరియు గౌరవనీయులు మన ముఖ్యమంత్రి తెలంగాణ ముఖ్యమంత్రి అయినటువంటి శ్రీ కల్వకుంట్ల చంద్రశేఖరరావు గారి ఆదేశాల మేరకు ప్రజలు, తెలంగాణ ప్రజలు సంపూర్ణంగా మద్దతు తెలుపుతున్నందుకు పేరు పేరున అందరికీ ధన్యవాదాలు. ఎందుకంటే ఈ కరోనా వైరస్ పట్ల అవగాహన కల్పించినటువంటి గత వారం 10 రోజుల నుంచి అవగాహన కల్పించడంలో అందరూ సఫలీకృతమైనరు. ఎందుకంటే ఈ సంపూర్ణ మద్దతు బట్టి ఏం తెలుస్తుందంటే పార్టీలకు అతీతంగా, కులమతాలకు అతీతంగా ప్రతి ఒక్కరూ ఈ బంద్ను సంపూర్ణంగా చేయడంలో అందరూ సఫలీకృతులైనరు. ఎందుకంటే తమను తాము కాపాడుకుంటూ స్వీయ నిర్బంధంలో, అంటే వారి వారి ఇళ్లకే వాళ్ళు పరిమితమై, వాళ్ళు తెలిపినటువంటి ఈ సంపూర్ణ మద్దతు నా బూతో నా భవిష్యత్తులాగా గత ఇప్పటి వరకు ఇన్ని సంవత్సరాలలో ఎప్పుడు కూడా ఇంత సంపూర్ణంగా ఒక కర్ఫ్యూ కంటే ఎక్కువగా కనబడుతుంది. రోడ్ల మీద కానీ, గల్లీలలో కానీ ఎక్కడ ప్రజలు లేరు. దీనికి సహకరించినటువంటి పోలీసు బృందము, రెవెన్యూ శాఖ, ముఖ్యంగా ఇది ఇంత ప్రాచుర్యం పొందడానికి గత వారం 10 రోజుల నుంచి కష్టపడుతున్నటువంటి ప్రింట్ మీడియా, ఎలక్ట్రానిక్ మీడియా, పంచాయతీరాజ్ శాఖ వారికి మరియు ప్రతి ఒక్కరికి, అంటే మీడియా మిత్రులు, అన్ని రకాలైనటువంటి మీడియా మిత్రులు, సోషల్ మీడియా, ట్విట్టరు, వాట్సాప్, ఫేస్బుక్ ఇవి అన్ని పనిచేసినాయి కాబట్టి तेलंगाना महाराष्ट्र की सरहद जनता कर्फ्यू के मौके पर बंद कर दी गई। महाराष्ट्र से आने वाली गाड़ियों को बालकुंडा में रोक दिया गया। रियासत भर में हंगामी हालात का ऐलान किया गया है। सड़कें सुनसान और बाजार वीरान हो चुके हैं। कोरोना वायरस का इलाज सिर्फ और सिर्फ एहतियाती तदाबीर ही है। कोरोना वायरस, जिसको अब COVID-19 कहा जा रहा है, एक खौफनाक वायरस है और इसका अब तक इलाज दरियाफ्त नहीं किया गया है। इसे बचने का वाहिद रास्ता अब यही बचा है कि मुमकिन हद तक एहतियाती तदाबीर इख्तियार की जाए और मुमकिन तौर पर एक दूसरे से फासला बनाए रखा जाए। इस वायरस के ताल्लुक से बताया जा रहा है कि वो 10 घंटे से ज्यादा जिंदा नहीं रहता।
लिहाजा मुमकिन तौर पर 12-14 घंटे तक फासले बनाना लाजमी है। यही वजह है कि मुल्क में जनता कर्फ्यू का ऐलान किया गया था और उसके मुस्बित अजरात भी देखने में आए। जनता कर्फ्यू में अवाम ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और इस कर्फ्यू को तारीखी अहमियत का हामिल बना दिया। रियासती हुकूमत ने एहतियाती इकदाम के तौर पर महाराष्ट्र और तेलंगाना की सरहद को बंद कर दिया था और आवाम की आमद रफ्त पर पाबंदी आयद कर दी थी। बालकुंडा के करीब मेंडोरा मंडल में पुलिस ने चेकपोस्ट कायम किया और आवामी आमद रफ्त पर पाबंदी आयद कर दी। बिलखसूस महाराष्ट्र से आने वाली गाड़ियों को सख्ती से रोक दिया गया। इस बंदोबस्त में बालकुंडा और मुफकाल के सबट्रान श्रीहरी और राजभरत रेड्डी की क्यादत में पुलिस ने भरपूर हिस्सा लिया। आखिर में देखेंगे हेडलाइंस एक बार फिर। जनता कर्फ्यू के बाद लॉकडाउन भी कामयाब रहा, तमाम तजारती सरगर्मियां ठप रही। अशिया खुर्दनोश और बाज अहम अशिया की तजारत की इजाजत दी गई थी। लॉकडाउन के दौरान तरकारी और दीगर अशिया जरूरिया की कीमतों में बेताशा इजाफा। आवाम में बेचैनी और बरहमी की कैफियत कमिश्नर बलिया ने हालात का जायजा लिया और कीमतों में इजाफे पर इंतवा जारी किया। लॉकडाउन के बावजूद आवाम की बड़ी तादाद सड़कों पर, इम्तनाई अहकाम की खिलाफ वर्जी, आवाम घरों में ही महदूद रहे, यही आवाम के मफाद में है, वरना नुकसान का सामना होगा। जनता कर्फ्यू और लॉकडाउन के बाद गरीब खानदान मसाइल का शिकार। रोज कमा कर खाने वाले मसाइल से दो चार है। साले फिकर नौजवानों की पहल, उन्होंने 3 वक्त खाने की तकसीम का फैसला लिया। खबरें इतनी, नई खबरों के साथ फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए देश आजाद, अल्लाह हाफिज़।